आपको याद होगा कि भारत की ब्रह्मोस मिसाइल रास्ता भटककर पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर घुस गई थी। भारत की वो ब्रह्मोस मिसाइल लॉन्च तो गलती से हुई थी, लेकिन वो गिरी उसी जगह पर जहां उसे गिरना चाहिए था। ये बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इस बार पाकिस्तान के टैंकों ने बड़ी गलती कर दी है। पाकिस्तान के सबसे लेटेस्ट और खतरनाक टैंकों ने गोले दागे, लेकिन वो गोले रास्ता भटक गए और कहीं और जाकर गिर गए। पाकिस्तान ने ये टैंक चीन की मदद से बनाए थे। इन टैंकों का नाम हैदर रखा गया था। पूरे जश्न के साथ कुछ ही दिन पहले इन टैंकों को पाकिस्तान की सेना में शामिल भी कर दिया गया, लेकिन अब यही टैंक पाकिस्तान के दुश्मन बन गए हैं। इधर उधर कहीं भी गोले दाग रहे हैं। पाकिस्तानी सेना भी हैदर टैंकों को फायर करने से डर रही है। पता नहीं कब ये टैंक अपनी ही बटालियन उड़ा दे। पाकिस्तान हैदर टैंक को फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बोल रहा था। पाकिस्तान दावा कर रहा था कि हैदर टैंक अकेला ही भारत से जंग जितवा सकता है, लेकिन ये टैंक बैटलफील्ड में फेल हो गया है। मजे की बात देखिए कि इन टैंकों के इंजन और चेसिस भी बेकार निकले हैं। हैदर टैंक जो गोले दाग रहा है वो टारगेट से दूर जाकर गिर रहे हैं। पाकिस्तान ने हैदर टैंक इसलिए बनाया था ताकि वो भारत के मुख्य बैटल टैंक T-90 के सामने खड़े हो सकें। वैसे तो T-90 टैंक रूस के बैटल टैंक हैं, लेकिन भारत ने अपने हिसाब से इन्हें बदलकर भीष्म नाम दे दिया है। भारत के T-90 भीष्म टैंक चीनी सीमा के पास खड़े हैं। पाकिस्तान ने सोचा कि जब रूस भारत की मदद कर सकता है तो चीन हमारी मदद करेगा, लेकिन चीन ने पाकिस्तान की मदद कम और सत्यानाश ज्यादा कर दिया। याद कीजिए, जब भारत की ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान में घुसी थी तो पाकिस्तान की सीमा पर चीन का एयर डिफेंस सिस्टम लगा था। यानी पाकिस्तान ने जो चीन का एयर डिफेंस सिस्टम लिया था वो भी फर्जी निकला और हैदर टैंक भी। मजे की बात देखिए कि जिस समय पाकिस्तान को हैदर टैंक की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ गई है, उसी समय ये हैदर टैंक पाकिस्तान पर बोझ बन गया है। तालिबान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया है, लेकिन हैदर टैंक का कोई अता पता नहीं है।